हाय फ्रेंड्स, शिकार के लिए आज बैट मिला ले रहे हैं दोस्तों। गेहूं का आटा है दोस्तों। बैट के तौर पर इस एरिया में शिकार करते हैं दोस्तों। देख सकते हो शाम शाम का वक्त है। चलिए दोस्तों बैट लगा लेते हैं दोस्तों। सारे हुक पर चिन्ह होके दोस्तों 6 नंबर के इसी तरह से एज इट इज सारे डब्बों पे लगा लिए दोस्तों बैट। चलिए दोस्तों थ्रो करने का टाइम है दोस्तों। थ्रो सारे डब्बे थ्रो कर चुके हैं दोस्तों अपने अपने पोजीशन में। देख सकते हो दोस्तों लाइन को इस तरह से टाइट पोजीशन में रखना चाहिए दोस्तों। एक लाइन को मछली खींच रही है दोस्तों। लगता है मछली हुकअप हुई दोस्तों, लेकिन नज़दीक आ गई दोस्तों मछली, इसलिए दोस्तों तान ढीला हो गया दोस्तों। चलिए निकाल के देखते हैं इसे। फाइनली दोस्तों मछली को निकाले दोस्तों। देख सकते हो लगभग आधी किलो का साइज है दोस्तों। रहू मछली दोस्तों। आप लोग क्या है इस मछली को क्या करते हैं कमेंट सेक्शन में कमेंट करिए दोस्तों। वीडियो अच्छा लगा तो लाइक करिए, शेयर करिए। फाइनली दोस्तों मछली गड्ढे पर आ गई दोस्तों। देख सकते हो लगभग आधी किलो का साइज दोस्तों। वीडियो अच्छा लगे तो चैनल को सब्सक्राइब करिए, लाइक एंड कमेंट शेयर करिए।